Hi. Yes, we are teachers, lifelong learners. I'm Professor Pratibha. I welcome you back in my YouTube channel. Let's begin with other micro teaching skill, that is blackboard writing skill. बहुत बार मेकअप करने के टाइम पे हम क्या करते हैं, हम ऐना यूज करते हैं, हम ऐने में देखते हैं. हम ऐने में क्यों देखते हैं? क्योंकि ऐना हमें बताते हैं कि हम कैसे दिख रहे हैं. तो चलिए देखते हैं आज हम कैसे दिख रहे हैं. आज हम बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं. लेकिन मेरा ये दावा है, जब भी आप ये माइक्रो टीचिंग का जो स्किल है, ब्लैक बोर्ड राइटिंग स्किल, आप पूरा देखो, ये देखने के बाद आपका व्यक्तित्व और भी खुलने वाला है. आप बहुत ही ज्यादा एज अ टीचर आप बहुत ही ज्यादा सुंदर दिखने वाले हैं. यस, दिस ब्लैक बोर्ड इज द मिरर ऑफ टीचिंग वर्क. टीचर जो भी काम करता है उसको रिफ्लेक्ट किया जाता है ब्लैक बोर्ड के ऊपर. सो वी कैन से दैट इट इज द मैनिफेस्टेशन ऑफ इंटरनल टीचिंग टेक्निक ऑफ द टीचर इज सीन ऑन द ब्लैक बोर्ड. सो जो भी टीचर सिखाता है उसको व्यक्त किया जाता है किसके ऊपर, ब्लैक बोर्ड के ऊपर. ब्लैक बोर्ड राइटिंग, सो देर आर फोर मेन थिंग्स अबाउट द ब्लैक बोर्ड राइटिंग. इट इज एन इंडिकेटर ऑफ अ टीचर पर्सनैलिटी, मिरर ऑफ द टीचिंग वर्क. इट ब्रिंग्स ऑनर टू द टीचर. इट इज इम्पॉर्टेंट विजुअल एड फॉर द इफेक्टिव टीचिंग. ओके, लेट्स सी वन बाय वन. इट इज एन इंडिकेटर ऑफ टीचर पर्सनैलिटी बिकॉज वॉट एवर वी आर, बिकॉज मिरर नेवर लाइज. So whatever we are, that is reflected in the mirror. So if teacher is doing any activity in the classroom, that is reflected in the form of writing on the blackboard. So automatically we can say the blackboard writing skill, it reflects the personality of the teacher. It's a mirror of teaching work. So while teaching in the classroom, teacher is going to highlight, going to write the main points or the main content on the blackboard. So you can say, so what activities teacher taken in the classroom in the particular period, that is reflected in the blackboard. So we can say that it is the mirror of teaching work. It brings honor to the teachers. एक टीचर को ऑनर देता है. व्हाई व्हाई दिस ब्लैकबोर्ड राइटिंग स्किल गिव्स ऑनर टू द टीचर्स? बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम और ऑल द स्टूडेंट्स दे आर इमिटेटिंग द टीचर्स. सो वॉट एवर टीचर इज डूइंग, टीचर जैसे लिख रहा है वैसे ही स्टूडेंट्स लिखना शुरू करते हैं. टीचर्स अगर इफ द टीचर इज ऑर्गेनाइज, इफ टीचर इज सिस्टमैटिक, देन ऑटोमेटिकली स्टूडेंट्स आर गोइंग टू फॉलो द सेम थिंग. ओके, सो दे आर गिविंग ऑनर द टीचर. ऑफकोर्स इट इज ए इम्पॉर्टेंट विजुअल एड बिकॉज सी इफ यू सी इन द क्लासरूम देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ लर्नर्स. Some are the auditory learners, some are the visual learners, some are the audio visual learners. And it is not possible for the teacher to teach all the content by using the one particular teaching aid, because again we have to take care of the different stimuli. So we can say the blackboard, it is the important visual aid for the effective teaching. So these are the main four things about the blackboard writing. So let's see when and why to use blackboard, कब और क्यों यूज करना है इसको. लेट्स सी, टू कन्वे होलिस्टिक पिक्चर ऑफ द कंटेंट. टू कन्वे होलिस्टिक पिक्चर ऑफ द कंटेंट. सो वॉट एवर कंटेंट टीचर इज गोइंग टू टॉट इन द क्लास रूम, सो इट गिव्स द होलिस्टिक पिक्चर. एक संपूर्ण पिक्चर बताता है. हम पिक्चर देखते हैं तो पूरा पिक्चर रहता है. हियर द ब्लैकबोर्ड राइटिंग इट रिफ्लेक्ट whatever content teacher she taught in the particular list in the particular period. Okay, so it convey the holistic picture of the content. Okay, yes, the second is to reinforce the idea which is verbally presented. So whatever teacher teaching or explaining verbally, so is blackboard. If she is writing on the blackboard, it gives reinforcement to the idea she is going to present verbally. Okay, the next is to make clarity in understanding of concepts. It is easy to explain particular concept by drawing some figures or a classification table on the blackboard.
Basically, the main thing is understanding, and if teacher is only explaining the things verbally, so it is not possible for the student to understand the concepts. But instead of that, if she is going to use the blackboard simultaneously, she is going to explain the content. For example, suppose there are the parts of flower. So if she will explain the parts of flower by drawing the figures on the blackboard, then it is easy for the student to understand the concepts. Yes, to teach subjects like mathematics, without blackboard, we cannot teach mathematics subject because so much writing is there. We have to work on the problems, we have to derive formulas, we have to prove certain theorems, we have to draw figures, we have to construct different geometrical figures. So many things are there related to mathematics subjects. So even we cannot think about the learning or the teaching of the mathematics subject without the blackboard. So, for teaching mathematics, the blackboard writing, it is mandatory. But let me tell you one thing. If you are drawing any figure, always draw a figure on the right side of the blackboard, and description should be on the left side of the blackboard. It also gives variety to the lesson and draw attention of the pupil to the key concept. See, it gives, or you can say, it adds variety to the lesson and draw attention of the pupil and student to the key concept, etc. So how it gives variety? Because all the time teacher is not going to write only the main point. Sometimes she is going to write main point. Sometimes she is going to draw diagrams. Sometimes she is going to draw classification table. So like any kind of table, or sometimes she is using all these things at a time, or one by one she is going to use. So you can see that it adds variety to the lesson. And in the previous video, we have learned about the stimulus variation. So again, if teacher is explaining something and then she is going to write on the blackboard, so again there is a variation in the stimuli. So it is easy for the teacher to retain attention of the students. There is a says that the common sense is not common, but these are the things regarding the common sense. So as a teacher, you should know about this. So blackboard must be clean before and after use of it with a good duster. बहुत बार ऐसे होता है, अगर हमारा डस्टर अच्छा नहीं है तो पहले से ही अगर उसको अच्छे से वाइप किया है तो पहले चौक का पूरा डस्ट वो पहले वाले डस्टर में वैसे की वैसे ही रहता है, और वो सेम डस्टर अगर आप यूज करोगे तो आपका ब्लैकबोर्ड कभी भी अच्छे से क्लीन नहीं होगा, उसमें व्हाइट व्हाइट धब्बे दिखेंगे. सो योर ब्लैकबोर्ड मस्ट बी क्लीन बिफोर एंड आफ्टर यूज ऑफ इट विद अ गुड डस्टर. The next is, if blackboard is very big, then it is convenient to divide it vertically. अगर आपका blackboard बहुत बड़ा रहेगा, so it is good for you to divide that blackboard into two equal parts. Always use good quality chalks. मुझे बहुत ऐसे याद है, बहुत बार जब भी हम स्कूल में थे तो हमारे जो टीचर्स थे, स्पेसिफिकली मैथमेटिक्स के जो टीचर, ज्योमेट्री के जो टीचर्स थे, वो जब भी लिखते थे और वहां पे अगर कुछ उसका क्रैकिंग नॉइज आता था तो हम बहुत हंसते थे. ओके, सो अगेन यू कैन से दैट इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द रिटेंशन ऑफ द अटेंशन ऑफ द स्टूडेंट्स, सो हियर इफ द टीचर इज यूजिंग सच काइंड ऑफ चॉक्स, अगर वो चॉक्स अच्छे नहीं है, सो ऑटोमेटिकली हम क्या कर रहे हैं, वहां का उनका लर्निंग डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, उनका फोकस हम लोग कहीं और जगह पे लेके जा रहे हैं. सो दिस शुड नॉट बी हैपन व्हाइल टीचिंग इन द क्लासरूम. देन हाउ टू होल्ड द चॉक, ये चॉक को कैसे होल्ड करना है. सो ऑलवेज होल्ड द चॉक इन सच ए वे दैट इट डज नॉट ब्रेक, वो ब्रेक नहीं होना चाहिए. सो विल गिव एडवाइस दैट इंस्टेड ऑफ यूजिंग द होल चॉक, यू कैन जस्ट ब्रेक इट डाउन इंटू टू इक्वल पार्ट एंड यू कैन यूज इट. ओके, तो मेरा ये रिकमेंडेशन है, उस बेटर है कि आप उसको हाफ हाफ करके यूज कीजिए, यूज ओनली हाफ चॉक. वाइल राइटिंग ऑन द बोर्ड, स्टैंड इन स्लैंटिंग पोजिशन. बहुत बार ऐसे होता है कि हम जब खड़े रहते हैं तो हमारा फेस पूरा ब्लैकबोर्ड की तरफ रहता है, और हमारा पीठ रहती है वो एग्जैक्टली क्लास की तरफ रहती है. सो दिस शुड नॉट बी हैपन व्हाइल राइटिंग एनीथिंग ऑन द ब्लैकबोर्ड, व्हाइल ड्राइंग एनीथिंग ऑन द ब्लैकबोर्ड. यू हैव टू योर पोजिशन मस्ट बी स्लांटिंग पोजिशन. ओके,
बिकॉज स्टूडेंट्स इट इज रियली इनकन्वीनियंट फॉर द स्टूडेंट्स टू लुक एट द ब्लैक बोर्ड, क्योंकि बहुत बार ऐसे होते हैं जो बीच में बच्चे बैठे हैं उनके लिए शायद आपने जो भी कंटेंट लिखा है वो उनको दिखेगा, लेकिन जो कॉर्नर में बैठे हैं, वो साइड में बैठे हैं, जो वॉल की साइड में बैठे हैं, उनके लिए ये पॉसिबल नहीं होगा कि वो आपका ब्लैक बोर्ड, आपने जो भी लिखा है वो भले वो डायग्राम हो, वो कोई कंटेंट हो, उसको अच्छी तरीके से देखे। आई थिंक नाउ यू हैव क्लियर आइडिया अबाउट व्हेन टू यू यूज ब्लैक बोर्ड, व्हाई टू यूज ब्लैक बोर्ड एंड हाउ टू यूज ब्लैक बोर्ड। ओके, सो बिफोर मूविंग अहेड टूवर्ड्स द डिफरेंट सब स्किल्स ऑफ द ब्लैक बोर्ड राइटिंग स्किल, सो लेट मी टेल यू दैट द प्राइमरी नोट्स शुड बी रिटन ऑन द ब्लैक बोर्ड। सो वॉट कम्स अंडर द प्राइमरी नोट्स? सो डेट, यू हैव टू राइट द डेट, द नेम ऑफ द सब्जेक्ट, यू कैन से सब्जेक्ट। So before that there should be good thought. Of course the thoughts are always good. Then you supposed to write standard, unit and subunit. So these are the primary notes, or you can say the primary things should be written on the board. So let me show you one picture so you will get clear idea about the primary notes. See, you can see here I have written the good thought. When you know better, you do better. This is the thought by Maya Angelou. I've written the date. Actually, the same presentation I have shared in the SlideShare. So you can access this presentation from SlideShare also. That's the reason the date is 2019. The subject is science. I'm science teacher. So that's the reason I have displayed the subject science. And unit is motion and types of motion. This is for the standard 6. Okay, so let me clear you. So whenever you are using Roman numbers, so these are the Roman numbers, don't write 6, yani th on the apex of this. Okay, if you are writing only, you are using numbers like 6, like this, then you supposed to write th on the apex of the 6. Okay, and suppose this blackboard, it is the bigger one. So knowingly, I had divided the blackboard into two equal parts. So this division, it should be always vertically. Okay. So this is about the primary notes or the basic things the teacher should write on the blackboard. Okay. So let's see different sub skills of the blackboard writing skill one by one. I have displayed all this sub skills of blackboard writing skill here, and the last two, the time management and the effectiveness, these two skills, they are common for all the micro teaching skill, because this micro teaching, it is for 5 to 7 minutes, so you supposed to stick to the time, and there should be overall effectiveness. And the last is overall effectiveness, it is also applicable to the all the micro teaching skills. Okay, the first sub skill, that is size of the letter and diagram. The adequate size of the letter and diagram. So see the adequate size. So while writing on the blackboard, your size of the letter, and if you are going to draw any diagram, the size of that should be adequate. Adequate means what? So here again, you have to think about the class size. Okay. And accordingly, you have to draw any diagram, or you have to write any content, and the size of the letter should be adequate. Different sizes for capital and small letters. So बहुत बार ऐसे होता है, if you are writing anything, ये समझ में नहीं आता कि कौन सा letter capital लिखा है, कौन सा letter small लिखा है, वहाँ पे पूरा mixture रहता है. So you have to take care of that. There should be difference in the sizes of the capital and the small letters. Uniform size for all capital letters. अभी capital letter आपको पता है, capital letter का size अलग है, small letter का size अलग है. अगर आप बहुत जगह पे अगर आप capital letter use कर रहे हो, that size of that capital letter is should be uniform. उसमें uniformity, एक संगता, एक जैसा वो होना चाहिए. Again the same thing about the small letters. The small letters again there should be uniformity. वहाँ पे एक संगता, एक जैसा होना चाहिए उसका size. द डिस्टिंक्ट कैरेक्टर. बहुत बार ऐसे होता है कि आप लिखते हो तो वो लिखने के टाइम पे जैसे हम बहुत ज्यादा भीड़ रहती है तो हम कैसे चिपक चिपक के खड़े रहते हैं, तो वैसे ही मतलब थोड़ा सा
ऐसे चिपक चिपक के खड़े रहते हैं, तो वैसे ही जब भी आप लिखते हो वहां पे वो लेटर से एक दूसरे को चिपक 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 के रहते हैं। तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है, योर द लेटर्स शुड बी डिस्टिंक्ट, वहां पे अलग अलग दिखने चाहिए। देयर शुड नॉट बी मोर गैप बिटवीन द टू लेटर्स, बट दे शुड नॉट बी टच्ड ईच अदर। स्पेसिंग बिटवीन लेटर वर्ड एंड लाइन, द स्पेसिंग बिटवीन लेटर वर्ड एंड लाइन इट शुड बी एडिक्वेट। एडी सी द मीनिंग ऑफ एडिक्वेट मीन्स वॉट, जितना होना चाहिए उतना, ना ही कम और ना ही ज्यादा, जितना होना चाहिए उतना। देन द नेक्स्ट इज क्लैरिटी ऑफ लेटर्स, डायग्राम्स एंड लेजिबिलिटी। डायग्राम एंड लेटर्स शुड बी क्लियर। बहुत बार ऐसे होता है कि अगर आप इफ यू आर नॉट यूजिंग गुड क्वालिटी चॉक्स एट दैट टाइम, आप बहुत जोर से भी अगर चॉक लीक रहे हो लेकिन आपका डायग्राम क्लियर नहीं होता, तो ये एक मेन सब स्किल्स है। द डायग्राम्स लेटर शुड बी क्लियर, नीट एंड प्रपोर्शनेट फिगर शुड बी ड्रॉन। अगर आपने बहुत बड़ा डायग्राम निकाल लिया और इसके नीचे आपका जो भी कंटेंट है कंपैरेटिवली व्हाइल राइटिंग एनी मेन पॉइंट ऑन द ब्लैक बोर्ड, इफ दैट सी द लेटर साइज इट इज एडिक्वेट, और वी कैन से द स्पेसिंग एवरीथिंग इज एडिक्वेट, देन व्हाट अबाउट द डायग्राम? देयर शुड बी प्रोपोर्शनैलिटी इन द फिगर्स एंड व्हाट एवर यू आर गोइंग टू राइट। इफ यू आर ड्राइंग एनी डायग्राम ऑन द ब्लैक बोर्ड, इट शुड बी प्रॉपरली लेबल्ड। आप कोई भी फिगर अगर ड्रॉ कर रहे हो तो उसको प्रॉपरली लेबलिंग देना है। स्पेसिफिकली सपोज यू आर गोइंग टू ड्रॉ डायग्राम ऑफ द पार्ट्स ऑफ प्लांट, जस्ट यू लेबल, सो दिस इज द डायग्राम ऑफ पार्ट्स ऑफ प्लांट्स। ओके, इवन इन केस ऑफ मैथमेटिक्स, इफ यू आर गोइंग टू ड्रॉ एनी क्वाड्रिलैटरल, एनी ट्रायंगल, एनी ज्योमेट्रिकल फिगर, सो फॉर दैट ऑल्सो यू सपोज टू गिव प्रॉपर नेमिंग, प्रॉपर लेबलिंग। ओके, एंड मैंने बहुत बार ऐसे देखा है कि स्टूडेंट्स, इवन द स्टूडेंट नॉट द टीचर्स बट आई कैन से द स्टूडेंट टीचर्स, दे आर ड्राइंग क्वाड्रिलैटरल एंड दे आर नेमिंग दैट क्वाड्रिलैटरल लाइक ए बी सी डी, क्वाड्रिलैटरल ए बी सी डी। सो जो लेटर्स रहते दैट लेटर्स एंड दैट पर्टिकुलर ज्योमेट्रिकल फिगर, देर देर इज नॉट प्रपोर्शनैलिटी, वहां पे प्रपोर्शनैलिटी नहीं रहती, तो दिस शुड नॉट बी हैपन। यू कैन सी आर नोइंगली आर डिस्प्लेड टू इमेजेस, दिस इज द फर्स्ट वन एंड दिस इज द सेकेंड वन। ओके, सो यू कैन सी द ब्लैक बोर्ड राइटिंग, यू कैन सी इट इज द कंप्लीट ब्लैक बोर्ड राइटिंग, इट इज मेसी, बहुत अजीब तरीके से लिखा हुआ है, समझ में ही नहीं आ रहा है। इट इज नॉट पॉसिबल फॉर द स्टूडेंट एंड टीचर एज वेल, क्या लिखा है, कैसे लिखा है, नहीं समझ में आ रहा है। सो इन केस ऑफ दिस यू कैन सी यस देयर इज अ प्रपोर्शन, सी दीज आर द कैपिटल लेटर्स, देयर इज अ यूनिफॉर्मिलिटी इन द कैपिटल लेटर्स। सपोज दीज आर द फिगर्स, दिस फिगर्स आर द प्रपोर्शन फिगर्स, यू कैन सी द साइज ऑफ द फिगर इट इज प्रॉपर, बट वॉट अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन? So your blackboard should be clearly organized so that student they can get understanding of the concept easily. Any idea if teacher is going to present in the classroom, your blackboard writing reinforce should reinforce that idea. The next is correctness. Whatever teacher she is going to write on the blackboard, your content should be correct. करेक्टनेस द फर्स्ट इज दैट इज द ग्रामेटिकली करेक्ट एंड द सेकेंड इज द वॉट एवर कंटेंट यू आर गोइंग टू राइट। सपोज यू आर गोइंग टू राइट दैट ह्यूमन बींग दे आर हैविंग 34 टीथ। ओके, हाउ मेनी टीथ ह्यूमन बींग दे आर हैविंग? दे आर हैविंग 34 टीथ। दैट नंबर, दैट इज दैट करेक्ट? ऑफकोर्स इट इज नॉट करेक्ट। ओके, सो you have to take care of that. There should be correctness grammatically and the content should be also correct. The next is writing in the straight line. See, actually we are used to writing on the ruler pages. हमें रूलर पेजेस पे लिखने का प्रैक्टिस रहता है, और ब्लैक बोर्ड दैट इज इंटायरली एम्प्टी, तो ब्लैंक पेज जैसे रहता है वैसे ब्लैक बोर्ड रहता है। यू कैन टेक एग्जाम्पल ग्रीन बोर्ड, एनी बोर्ड, व्हाइट बोर्ड, ग्रीन बोर्ड, ब्लैक बोर्ड, एनी बोर्ड, सो दैट बोर्ड इट इज एंटायरली ब्लैंक, वहां पे रूलर नहीं रहती,
तो इट इज रियली डिफिकल्ट टू राइट इन द स्ट्रेट लाइन, बट प्रैक्टिस से वो हो जाता है. बट एज अ टीचर योर राइटिंग शुड बी इन द स्ट्रेट लाइन. यस, प्रॉपर यूज ऑफ कलर चॉक्स. एक्चुअली द बेसिकली वी आर यूजिंग कलर चॉक्स टू हाईलाइट समथिंग. सो वेन एवर यू आर गोइंग टू यूज कलर चॉक्स, राइट द मेन पॉइंट्स विद द कलर चॉक्स एंड द मेन कंटेंट दैट शुड बी रिटन बाई यूजिंग व्हाइट चॉक्स ओनली. आई हैव रिटन हियर दैट हाईलाइट मेन पॉइंट्स एंड डायग्राम्स विद द कलर चॉक्स एंड यू हैव टू सिलेक्ट प्रॉपर कलर. इवन द सिलेक्शन ऑफ द चॉक कलर इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. आपने देखा रहेगा बहुत सारे कलर रहते हैं, ग्रीन इज देयर, येलो इज देयर, पिंक इज देयर. आई थिंक पिंक इट विल नॉट वर्क ऑन द ब्लैक बोर्ड. इवन इट डिपेंड्स ऑन द कलर ऑफ द बोर्ड. इन केस ऑफ व्हाइट बोर्ड, नाउ अडेज वी आर यूजिंग व्हाइट बोर्ड, सो हियर वी आर नॉट यूजिंग चॉक्स, वी आर यूजिंग द मार्कर पेन्स. सो देयर ऑल्सो यू हैव टू सिलेक्ट द प्रॉपर कलर मार्कर पेन्स. द स्पीड ऑफ द राइटिंग, बेसिकली इफ यू सी द स्टूडेंट टीचर्स, फॉर देम दिस स्किल ऑफ द ब्लैक बोर्ड राइटिंग इट इज फॉर 5 to 7 minutes. सो वॉट एवर दे हैव प्लान इन द ब्लैक बोर्ड राइटिंग, फॉर द ब्लैक बोर्ड राइटिंग दे हैव टू फिनिश द एंटायर प्लानिंग विद इन 5 to 7 minutes. सो बहुत बार ऐसे होता है टू फिनिश द एंटायर कंटेंट दे आर गोइंग टू राइट वेरी स्पीडली. और एग्जैक्टली उल्टा भी होता है कि इफ दे वॉन्ट टू फुलफिल ऑल द क्राइटेरिया बिकॉज दे आर नॉट हैविंग फुल प्रैक्टिस ऑफ द ब्लैक बोर्ड राइटिंग, सो वॉट वे आर डूइंग दे आर राइटिंग वेरी स्लोली बिकॉज दे हैव टू टेक केयर ऑफ द प्रपोर्शनैलिटी बिटवीन द साइज ऑफ द लेटर्स एंड द डायग्राम्स ईच एंड एवरी थिंग. सो वॉट एवर सब स्किल्स आर इंक्लूडेड इन द ब्लैक बोर्ड राइटिंग स्किल, सो दे आर वाइल राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड दे आर टेकिंग केयर ऑफ ऑल द स्किल. सो ऑटोमेटिकली इफ यू सी द स्पीड ऑफ द राइटिंग इट इज वेरी लो. बट एज अ टीचर ये भी आपका प्रैक्टिस से हो जाएगा. एज अ टीचर योर स्पीड ऑफ द राइटिंग इट शुड बी प्रॉपर. बहुत ही स्पीडी भी नहीं होना चाहिए और बहुत ही स्लो भी नहीं होना चाहिए. प्लानिंग ऑफ राइटिंग और स्केचिंग, इफ यू आर गोइंग टू सी एडिक्वेट राइटिंग एज पर द कंटेंट, डोंट राइट एनीथिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड, एवरीथिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड. सो वाइल राइटिंग ऑन द ब्लैक बोर्ड ऑल्सो यू हैव टू प्लान योर ब्लैक बोर्ड राइटिंग. आपको ब्लैक बोर्ड पे क्या लिखना है, कौन से मेन पॉइंट्स लिखने हैं, यू हैव टू प्लान बिफोर गोइंग इन द क्लासरूम. क्लासरूम में जाने से पहले आपको प्लान करना है कि आपको ब्लैक बोर्ड के ऊपर क्या क्या लिखना है, कौन से मेन पॉइंट लिखने हैं. राइटिंग शुड बी इन द पॉइंट वाइज. इफ यू आर गोइंग टू ड्रॉ एनी ज्योमेट्रिकल डायग्राम, फॉर दैट यू हैव टू यूज ज्योमेट्रिकल एड्स. योर प्लानिंग अबाउट द ब्लैक बोर्ड राइटिंग शुड बी रिफ्लेक्टेड एज इट इज ऑन द बोर्ड. आपको पहले से ही पता है आपका ब्लैक बोर्ड अगर बहुत बड़ा है देन यू आर गोइंग टू प्लान दैट यू आर गोइंग टू राइट ब्लैक बोर्ड राइटिंग इन टू पार्ट्स. So you are going to plan accordingly that. So before blackboard writing, we have to plan. हम ब्लैकबोर्ड राइटिंग करने से पहले हमें प्लान करना है कि क्या लिखना है. और सो वॉट एवर वी प्लान दैट शुड बी रिफ्लेक्टेड एज इट इज ऑन द ब्लैक बोर्ड. ओके, सो दीज आर द 8 sub skills ऑफ द ब्लैकबोर्ड राइटिंग स्किल्स एंड द लास्ट टू दैट इज द टाइम मैनेजमेंट एंड द ओवरऑल इफेक्टिवनेस. ऑल दिस रिमेनिंग 2 sub skills दे आर कॉमन फॉर all the micro teaching skills. So this is all about the blackboard writing skill. I hope you understood this topic. Okay, if you are not yet subscribed my channel, please subscribe it, and if you like my video, please like it and share it with your friends. Thank you and see you soon with the next content and the next video.